हमारे अभिमान का परचम कभी झुकेगा नहीं। ये काफिला शेरों का है, कुत्तों से रुकेगा नहीं। आज जो देखकर हंस रहे हैं, कल बस देखते रह जाएंगे। और सुन बे दुश्मन, मेरी शराफत को तू बुज़दिली मत समझना। दबे ना घोड़ा जब तक, बंदूक भी खिलौना ही होता है। हम वो खेल नहीं खेला करते जिसमें हमारी जीत फिक्स हो, क्योंकि जीतने का मजा तभी आता है जब हारने का रिस्क हो। वैसे तो दिल बहुत बड़ा है हमारा, पर जिंदगी में लोग ऐसे मिले जिनकी इस दिल में रहने की कोई औकात ही नहीं। जितनी बेइंतहा मोहब्बत हमने तुझसे की थी, अगर खुदा से की होती तो शायद वो भी मान जाता। अकड़ तोड़नी है उन मंजिलों की जिनको अपनी ऊंचाइयों पर गुरूर है। जिंदगी से यही सीखा है मैंने, मेहनत करो रुकना नहीं। हालात कैसे भी हो, किसी के सामने झुकना नहीं।